Hello learners, in today's video we are going to discuss about Restoration period in English literature. The Restoration period in English literature refers to the time after 1660 when King Charles II was restored to English throne. This restoration of monarchy came after the Puritan rules of Oliver Cromwell 1649 to 1660, during which theatre and many forms of entertainments were banned. So restoration period इंग्लिश लिटरेचर में 1660 के टाइम 1660 का जो टाइम है उसके बाद वाले ईयर्स को रेफर करता है, क्योंकि तभी किंग चार्ल्स सेकेंड ने इंग्लिश थ्रोन को रीस्टोर कर दिया था। बिकॉज बिफोर 1660 इंग्लैंड में प्यूरिटन्स का रूल था जिसका लीडर था ओलिवर क्रॉमवेल। और ये जो रूल है, ये जो टाइम पीरियड है प्यूरिटन्स का, दैट वाज 1649 टू 1660। और इस टाइमलाइन के बीच में इंग्लैंड में थिएटर्स एंड एनी काइंड ऑफ entertainment were banned, totally banned. Okay, when Charles II returned from exile in France, a new age of freedom, wit and worldliness began in literature. तो किंग चार्ल्स सेकेंड को जब वापस बुलाया जाता है इंग्लैंड फ्रांस से, तो कहीं ना कहीं उनकी वजह से वापस से थिएटर्स ओपन हुए, लिटरेचर वापस से स्टार्ट हुआ एंड पोएट्स राइटर दे स्टार्टेड यूजिंग द विट एंड वर्डलीनेस इन देयर लिटरेचर। और कहीं ना कहीं उनको वो फ्रीडम वापस मिल गई थी बिकॉज उससे पहले सब कुछ बैन हो चुका था। नाउ इफ़ वी टॉक अबाउट द टाइम पीरियड ऑफ रेस्टोरेशन, सो दैट इज 1660 टू 1700, and this period bridged the gap between Puritan age and Augustan age. Okay, Puritan age and Augustan age के बीच का एक ब्रिज है जो कि 1660 टू 1700 तक का इसका टाइमलाइन रहा है। If we talk about the main characteristic of restoration literature, so the first point is revival of drama. Why revival of drama? Because उससे पहले जब प्यूरिटन का रूल था तो थिएटर्स को बैन कर दिया गया था, बंद कर दिया गया था। So theatre reopened after being closed for nearly 18 years during Puritan rules. So women were allowed to act on stage for the first time in England, and drama became lively, witty and full of social commentary. So ड्रामा के रिवाइवल की वजह से अभी चेंजेस हो रहे थे थिएटर में भी और एक्टर्स में भी। तो वुमेन को अलाउ किया गया पहली बार इंग्लैंड में स्टेज पे एक्ट करने के लिए, और ड्रामा अब बहुत लिवली, विटी और सोशल कमेंट्री से भरे हुए थे। सेकेंड पॉइंट इज कॉमेडी ऑफ मैनर. द मोस्ट फेमस टाइप ऑफ रेस्टोरेशन ड्रामा is comedy of manner, and comedy of manner are mostly focus on manners, fashions and flirtinations of upper class. So upper class का जो पूरा they use the themes and sources from upper class to use in their plays, और उसको कहीं ना कहीं उसका कंटेंट वो बनाते थे और उसको कॉमेडी ऑफ मैनर की तरह यूज़ करते थे। कैरेक्टराइजेशन बाय क्लेवर डायलॉग्स, विट एंड सटायर। और ऐसी कॉमेडी जो होती थी उसमें क्लेवर डायलॉग्स होते थे, सटायर होता था और विट को यूज़ करते थे। सो द इमोर्टलिटी एंड हिपोक्रेसी ऑफ हाई सोसाइटी। और कॉमेडी ऑफ मैनर जो है वो हाई सोसाइटी, अपर क्लास लोगों की हिपोक्रेसी को दिखाने के लिए लिखा जाता था। थर्ड पॉइंट, heroic tragedy. Heroic tragedy deals with the theme of love and honor, often in grand and exaggerated style. Okay, तो heroic tragedy जो है वो लव और ऑनर के बारे में होता था और इसको ग्रैंड और बहुत बढ़ा चढ़ा के लिखा जाता था। एंड heroic tragedy was influenced by French drama. प्रोज एंड सटायर की बात करें तो प्रोज बिकम अ टूल फॉर क्रिटिसिज्म, फिलोसफी एंड जर्नलिज्म, और सटायर को एक तरीके से यूज़ कर रहे थे ये लोग लिटरेरी टूल की तरह, क्योंकि सटायर आपको प्रोज में भी दिखेगा, पोइट्री में भी दिखेगा एंड यू विल सी इट इन द ड्रामा ऑल्सो। तो ये तो जर्नलिज्म, फिलोसफी, क्रिटिसिज्म हर जगह प्रोज जो है वो एक टूल की तरह था एंड सटायर भी एक टूल था उनके लिए। पोइट्री में वी सी तो पोइट्री जो है, रेस्टोरेशन पोइट्री जो है, दे ऑफ्टन डील विद रीज़न, विट एंड रैशनल थिंकिंग रेदर देन इमोशंस। तो अभी लोगों में काफ़ी ज़्यादा रैशनल थिंकिंग डेवलप हो गया था, तो पोइट्री में भी आपको वो चीज़ दिखेगी, इमोशंस नहीं दिखेंगे बहुत ज़्यादा, यहाँ पे विट, रीज़न और रैशनल थिंकिंग दिखेगी आपको। थीम ऑफ रेस्टोरेशन पीरियड आर फर्स्ट विट एंड सटायर,
ओके, विट आपको आपको पोइट्री में दिखेगा, प्ले में दिखेगा, कॉमेडी ऑफ मैनर, हीरोइक ट्रेजेडी, इन सब में। सटायर आपको दिखेगा कॉमेडी ऑफ मैनर में, प्रोज में एंड पोइट्री में। सेकंड, सेक्सुअल फ्रीडम एंड इमोर्टलिटी। सेक्सुअल फ्रीडम था बिकॉज फीमेल्स भी अब स्टेज पे परफॉर्म कर रहे थे। इमोरलिटी था क्योंकि सोसाइटी में कुछ भी मोरल नहीं रह गया था, अब दे नो व्हाट दे आर डूइंग। थर्ड पॉइंट, क्रिटिक ऑफ हिपोक्रेसी एंड सोसाइटी। ये लोग हिपोक्रेसी और सोसाइटी को कहीं ना कहीं क्रिटिसाइज करते थे इन देयर प्ले, प्रोज एंड पोइट्री। फोर्थ, इंटरेस्ट इन साइंस एंड रीज़न। साइंस और रीज़न की बहुत ज़्यादा बात हो रही थी। फिफ्थ, फोकस ऑन रियल ह्यूमन बिहेवियर इंस्टेड ऑफ आइडलिज्म। सो किसी भी चीज़ को आइडलाइज नहीं किया जा रहा था, दे आर decided to portray everything which is real. Okay. Sixth point, पॉलिटिक्स एंड रिलीजन। पॉलिटिक्स और रिलीजन की बातें हो रही थी, तो इसका भी थीम काफ़ी हद तक उन्होंने यूज़ किया है। Some important writers and their work. First writer is John Dryden from 1631 to 1700. He was the most influential literary figure of the age. कि ट्रेजेडी और कॉमेडी दोनों लिखा करते थे। ही वॉज अ पोएट, क्रिटिक एंड ट्रांसलेटर। इनके फेमस प्ले हैं ऑल फॉर लव, मैरिज अला मोड, द इंडियन एम्परर। देन वी हैव विलियम कॉन्ग्रीव 1617 to 1729. He was the master of comedy of manner. His plays are full of wit, elegance and clever dialogues. इनके जो फेमस प्ले हैं that are The Way of World, Love for Love. Next we have William Wycherley 1641 to 1716, known for his bold realism and satire for upper class morality. तो ये कॉमेडी ऑफ मैनर लिखा करते थे और इनके प्लेस को इनके बोल्ड रियलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू और सटायर की वजह से जाना जाता था। इनके फेमस प्ले हैं द कंट्री वाइफ एंड द प्लेन डीलर। देन वी हैव जॉर्ज एथरगे 1636 to 1692, among the first टू परफेक्ट रेस्टोरेशन कॉमेडी। इन सब में इनकी रेस्टोरेशन कॉमेडी को परफेक्ट माना जाता है। इस फेमस प्लेस आर द मैन ऑफ मोड, शी वुड इफ शी वुड। लास्ट वी हैव एफ्रा बेन 1640 to 1689. She was the first professional female playwright in English literature and she brought a woman's perspective to restoration theatre. Some important poets are John Dryden. John Dryden को हमने play में भी देखा है and he was poet also. Okay, he was the chief poet of Restoration, known for his mastery of satire, heroic couplet and critical prose. इनका famous poem है Macflegno. Then we have Samuel Butler 1612 to 1680, known for his satirical words. Famous poem है Eubydrus. Then we have Andrew Marvell. His poetry combined metaphysical wit and political satire. His famous poems are To His Coy Mistress, The Garden. So this is all about Restoration period. If you have any query, any doubt about this topic or any other topic, you can comment below. And I humbly request you to please like, share and subscribe my videos so I will get motivation to make more videos for you. And have a nice day.